देखो ये, हाँ देखो ये ट्रैक्टर होने जा रहा है फिलहाल। देखते हैं फिलहाल। देखो काचो, देखा ही कहा है इतना बड़ा। और आगे ले जाओ, और आगे ले जाओ, जितना बड़ा है बहुत बड़ा टोचन है भाई, देख लिया बहुत बड़ा टोचन है, ज़्यादा है। और आगे ले जा, और आगे जा, बहुत बड़ा है ना मेरी बात। कहता हमारी पटासी बांधने का, ए ऐसा करा पटासी ले जा, फिर रोके गुल्लक में रखा जा। हाँ हाँ अच्छा ले जाए, मैं घुसेर में लगाया जा। हाँ चले जाए को लगा। हाँ देखो लिफ्ट में नहीं लगा रहे क्योंकि दोस्ती में हो रहा है ना, इसलिए वैसे देख रहे हैं आप, चेक करें। बाकी इसके बाद आएगा ना, बढ़िया आएगा। ये तो वैसे दोस्ती में हो रहा है बस। हाँ भाई, हाँ 1500 ना हो, 500 हो। 500 काम डाली एक डाल। अरे यार कस के बानो यार, तुम लोग 3 दिन लगा कोई मतलब